तो वैसे अगर आपका बजट 30,000 तक रहेगा तो सर ये कंप्लीट पीसी पे हम लोगों ने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? इस पे कंपोनेंट्स हमने यूज किया Ryzen 5 का 5600G जो 11,500 का है। फिर इसके साथ हमने मदरबोर्ड यूज किया Asus TUF का B450, ये वाला मदरबोर्ड 6800 का है। दो रैम स्टिक्स ली है 1800 की 8GB 3200 XPG सिंगल स्टिक 1800, दो स्टिक्स मिला के 3600 है। SN570 WD ब्लू की अपन ने SSD ली हुई है, ये 2500 की है। फिर इसके बाद अपन ने गेम दिया इसका कैबिनेट लिया हुआ और GC1 ये जो 3000 का पूरा का ARGB फैन है इसके अंदर, और HMPS लिया है वो भी 550 गेम दिया इसका, ये वाला 2500 का है। टोटल मिला के कुल मिला के पीसी 29,900 का है। ओके, तो वैसे अगर कोई कंप्लीट 30,000 रुपीज का कंप्लीट पीसी बाय करना रहेगा तो आप मेटावर्स इन्फो को जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हो।